गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाने वाले हैं एक कुकिंग वीडियो विद अ वेरी स्पेशल पर्सन दैट इज़ गोइंग टू बी माय रॉयल सिस्टर। उसका नाम है आयशा। वो ऑलरेडी किचन में है। हम बनाने वाले हैं द फेमस एक्चुअली द वायरल रेसिपी ऑफ राइस पेपर एंड रामेन नूडल्स डाल के उसमें चीज़ डाल के जो उसे फ्राई करते हैं। सो यू कैन से रामेन राइस पेपर रैप। वी आर गोना ट्राई दैट। प्रेपरेशंस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। मैं थोड़ी लेट हूँ। कम ऑन, लेट्स गो एंड चेक इट आउट। ये मेरी बहन है एंड शी इज़ मेकिंग इट्स रामेन which is this time we are trying out a new ramen whatever brand. The flavor is ghost pepper spicy chicken flavor, or I think the brand is ghost pepper something. ब्रांड कौन सा ब्रांड है आयशा? दीबाक। देबाक। And she's making the noodles. ये राइस पेपर है, चीज़। हमने एक ट्रायल के लिए यहाँ पे रखा है राइस पेपर जो थोड़ा सा फेल टाइप्स हो गया, बट ओके। सो आवर नूडल्स आर रेडी। अब हम इसे डालेंगे ऑन द ओके टेस्ट। कैसा है? It's spicy. Okay, so it's very spicy. और अगर हमें स्पाइसी लग रहा है मतलब somebody who has medium tolerance उसे भी लगेगा ये, या लो फिर तो आप हो जाओगे गो। So she's putting the first one, preparing. जैसे आप देख सकते हैं हमने राइस पेपर को खोला, गीला किया, दूसरा वाला वहाँ पे गीला हो रहा है। यस, अभी रोल कीजिए। ये हमारा फर्स्ट टाइम है तो थोड़ा सा हमारे से हो जाएगा गलती, भूल चूक माफ। Okay, so this is how our first wrap looks. थोड़ा अनटाइडी बट ओके। इसे अब हम साइड में रखेंगे और दूसरा वाला भी बनाएंगे। तो ये वाला मैंने बनाया है और ये वाला मेरी सिस्टर ने बनाया है। अब हम इसे कर रहे हैं शैलो फ्राई, पैन फ्राई, एंड शी इज मेकिंग अदर वन। शी इज एक्चुअली अ लिटिल अपसेट विथ मी क्योंकि हमारा झगड़ा हो गया था ये वीडियो बनाने के पहले। हाँ, ओके बाय, सी यू व्हेन दिस इज फ्राइड। एंड हम उसमें थोड़ा सा बटर डालेंगे। ओके, फर्स्ट राउंड इज क्लियरली अ फेल क्योंकि हमें आता नहीं है एंड इट इज फेल। अब हम सेकेंड राउंड ट्राई कर रहे हैं। दिस इज हाउ द सेकेंड राउंड का डम्पलिंग लुक्स। रैप माई सिस्टर हैज डन दिस। ओके, हम हमारे फेलियर का टेस्ट करने वाले हैं। आई डोंट नो कितना अच्छा होगा कितना बुरा, बट ओके। क्लियरली हम फेल हुए। सेकेंड राउंड में भी हम फेल हुए, जस्ट बाय द वे, बट लेट्स सी हाउ इट इज। दे एक टॉवल दे। इट इज़ ओके, इतना कुछ खास नहीं है। नूडल्स के अलावा और किसी चीज़ का टेस्ट नहीं आ रहा, ना राइस पेपर का ना चीज़ का। सो इट इज़ ओके। या तो हमने सही तरीके से बनाया नहीं है या तो आई डोंट नो, बट नॉट एज पर एक्सपेक्टेशंस। ओके,
वी शैल एंजॉय. इसको ज़रा टेस्ट करवाते हैं. गरम नहीं है. She's finding it hot. अरे कैसा है टेस्ट? गुड. कुछ गुड़ वुड़ नहीं है, नॉर्मल है. नूडल्स का टेस्ट येते हैं ना. Guys, so that was it for today's video. I'm really sorry about how the angle was, and मैंने ये पूरा वीडियो काफ़ी रॉ रखा, काफ़ी रियल रखा. This is how I am in my real life, and that was my sister. I hope you liked today's video. सारे के सारे लॉट्स हमने आपको 2 लॉट दिखाए, उसके बाद हमने और 3 लॉट्स निकाले और तीनों फेल थे. But I am going to try it again, and I might post a short if it is successful. Then thank you for watching. If you've been through the video till now, I hope you liked and enjoyed. I hope आपको अच्छा लगा हो. अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ये वीडियो को लाइक कीजिए एंड नोटिफिकेशन बेल बजा के stay tuned for more videos. Thank you so much. See you in my next video. Bye.